हेलो बच्चों, कैसे हो आप। स्वागत है आपका मेरे चैनल लर्निंग हब फॉर किड्स पर, जहां हम सीखते हैं बहुत कुछ। आज मैं आपके लिए लाई हूं कुछ छोटी छोटी सी लाइंस द डॉग पर। मतलब आज हम सीखेंगे एक सिंपल सा ऐसे द डॉग पर। द डॉग इज अ वेरी faithful animal. It is the best friend of men. A dog is a very common animal. It is a familiar figure. It eats bread and meat. It drinks milk. Its smelling power is very strong. I too have a dog. अभी हम ये पूरा ऐसे हिंदी में भी समझेंगे, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। It guards my house. I love it too much. I keep it clean and tidy. It is my best friend. तो ये है एक छोटा सा ऐसे। तो चलिए अब इसे हिंदी में समझते हैं। द डॉग इज वेरी फेथफुल एनिमल। डॉग्स जो होते हैं वो बहुत ही विश्वास पात्र होते हैं। इट इज द बेस्ट फ्रेंड ऑफ मैन। और लोगों के, आदमियों के, इंसानों के बहुत ही अच्छे मित्र भी होते हैं। अ डॉग इज अ वेरी कॉमन एनिमल। डॉग्स जो होते हैं वो बहुत ही कॉमन एनिमल होते हैं और हमारे परिवार के सदस्य की तरह रहते हैं। इट ईट्स ब्रेड एंड मीट। ये ब्रेड और मांस खाते हैं और दूध पीते हैं। इट्स स्मेलिंग पावर इज वेरी स्ट्रॉन्ग। कुत्तों की सूंघने की शक्ति बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है। आई टू हैव अ डॉग। मेरे पास भी एक कुत्ता है। इट गार्ड्स माई हाउस। जो मेरे घर की रक्षा करता है। मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ और मैं उसे बहुत साफ सुथरा भी रखता हूँ और वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है। तो बच्चों, ये था एक सिंपल सा ऐसे द डॉग पर। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया है। तो आप इस वीडियो को लाइक करोगे, शेयर करोगे। मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाओगे ऐसी और यूज़फुल वीडियोज़ के लिए। थैंक यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग।